जरा सी आहट होती है। दूर हूं तो क्या हुआ, बड़ा भाई हो तेरा। और सुन, बड़े भाई की बात मान और घर टाइम से चले जाना। पूरी रात अपने दोस्तों के साथ लफंडर बनने की कोई जरूरत नहीं है। हाँ, मैं स्टेशन में ही हूँ अभी, ट्रेन भी टाइम में ही है। बस अब कुछ ही घंटों में घर पहुंच जाऊंगा, फिर आराम से बातें करेंगे। बस 2 ही दिन की छुट्टी मिली है यार, वो भी बड़ी मुश्किल से। अच्छा, मैं तुझसे बाद में बात करता हूँ घर पहुंच के। कौन है यहाँ? कौन है? ये रोने की आवाज कहां से आ रही है? यहां तो कोई भी नहीं है। एक्सक्यूज मी, आप रो क्यों रही है? सब ठीक तो है ना? एक्सक्यूज मी, सुनिए। कहाँ गई वो? अभी तो यहीं थी। ये किसके साथ बात कर रही है? ये कैसे हो सकता है? ये तो मैं हूं। ये क्या हो रहा है मुझे? नहीं। थैंक गॉड ये सपना था यार। कैसा अजीब सा सपना था। रोहन, बस आजा।
अच्छा बैठ। रोहन, सो सॉरी अबाउट वरुण भैया। रोहन, मेरे भाई तू संभाल अपने आप को प्लीज। भाई हम सब तेरे साथ हैं, तो हिम्मत रख और रो मत, ओके? तुझे तो पता है ना वरुण, अमन भैया मेरे अपने भाई नहीं थे, और सगों से भी बढ़कर थे। बचपन में जब मैंने मम्मी पापा को खो दिया तो उन्होंने जो मेरे लिए किया वो तो आजकल के दिन में अपने भी नहीं करते यार। तू ऐसे रो मत, भैया देख रहे हैं तुझे, वो जहां पे भी है उनकी नजर हम सब पे है। चल अब उठ, भैया को लेकर आते हैं। हाँ चल। चलो मैं एक काम करता हूँ, फ्लाइट की टिकट्स बुक करता हूँ, जल्दी पहुंच जाएंगे हम लोग। हाँ जल्दी कर। हेलो, हाँ प्रकाश भाई, एक अर्जेंट टिकट बुक करनी है बुधौल के लिए। हाँ नहीं, कल की नहीं चाहिए, आज की चाहिए। क्यों? फ्लाइट्स कैंसिल हो गई? इट्स ओके, ठीक है। क्या हुआ वरुण? खराब मौसम के कारण कल की सारी फ्लाइट्स कैंसिल हो गई हैं। तो हम ट्रेन से चलते हैं। अरे लास्ट मिनट पे ट्रेन की टिकट्स कहाँ मिलेंगी यार? अरे कोई बात नहीं वरुण, लेट नाइट की ट्रेन है, कुछ ना कुछ इंतजाम हो जाएगा। चल तू रोहन। चल रोहन, हाँ चलो जल्दी आ। कम ऑन। अरे ट्रेन तो खड़ी है। तुम लोग रुको, मैं टिकट लेकर आता हूँ। 5 टिकट बुधौल स्पेशल क्लास। सब फुल है, नहीं है अरे कोई भी क्लास दे दीजिए, इमरजेंसी है, हमारा बुधौल जाना बहुत जरूरी है। भाई, इमरजेंसी सबकी होती है, अभी नहीं है तो नहीं है। तेरे लिए सीटें हवा में पैदा करूं क्या मैं अभी? सर ऊपर से कितने लेंगे? ये सब फालतू बातें यहाँ नहीं करना। आप साइड में हटिए, टिकट लेने दो बाकी लोगों को। अरे हटना यार, मेरी भी तो टिकट निकालना है। प्लीज सर, मेरी भी तो टिकट। अरे यार सर प्लीज सर, बहुत लाइन है, चल साइड हो। अरे कहाँ का आ जाते टिकट लेने अभी का क्या करे यार, सब मेरी वजह से हो रहा है। ना मैं अमन भैया को घर आने के लिए फोर्स करता, ना वो स्टेशन आता, ना ये सब। हट। देख रो, इसमें तेरी कोई गलती नहीं, तो तू अपने आप को ब्लेम करना बंद कर यार। देख तू चिंता मत कर, हम सब है ना, हम कुछ ना कुछ इंतजाम कर लेंगे बुधौल पहुंचने का। चल अब हमारे साथ चल कम। रुको। टिकटें चाहिए? क्या डील है भाई? मेरे पास स्पेशल एक्सप्रेस ट्रेन की 5 टिकटें। तुम्हें चाहिए तो? ऐसे कैसे? तुम्हारे पास एग्जैक्टली उतनी ही टिकट्स कैसे जितने हमें चाहिए? और वैसे भी हम तो बुधौल जा रहे हैं ना। जानता हूं। भाइयों, ये आदमी मुझे ठीक नहीं लग रहा। शट अप वरुण, उसे बात तो करने दे। ट्रेन खड़ी है, एक बार छूट गई तो फिर नहीं मिलेगी। हाँ ठीक है, दे दो पैसे। अरे पैसे तो लेते जाओ भाई साहब, पैसे। ये आदमी पूरा पागल लगता है। अरे चलो यार, जल्दी ट्रेन निकल जाएगी। चलो चलो चलो। भाई कोच नंबर ये वाला S5। रुक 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 रुक, क्या हुआ? नीता, ओ शिट, अरे आज फिर यार। लेट हो गई वो। कॉल कर आप, जल्दी देख कहाँ है। फास्ट यार। 10 मिनट रह गए। हेलो, हाँ नीता, नीता कहाँ हो तुम? बाबा और तुम्हें कितना टाइम चाहिए? नीता हमारी ट्रेन छूटने वाली है। हाँ ओके, हाँ हम सब स्टेशन पर हैं, हम सब S5 में हैं। ओके जल्दी आओ, कम सुन। बस पहुंचने वाली है। अरे ये लड़की भी कहाँ रह गई, आज भी लेट। चला बैग रखते हैं अपने अंदर। चल
ये कैसे हो सकता है यार? टिकट्स तो हमने अभी भी खरीदे। हमारा नाम कंफर्म लिस्ट में। रुको, मैं आ गई। नीता यार तुम फिर से लेट हो गई। आई एम सो सॉरी। कभी तो टाइम पे आया करो। आई नो यार, आई एम सो सॉरी। इट्स ओके, आ जाओ चलो। रोहन कहाँ है? अरे रोहन ठीक है, सब अंदर हैं। आ जाओ, लेट हो रहे हैं, जल्दी आओ। चलो। आई एम सो सॉरी। मैं तो क्या, कोई भी नहीं सोच सकता भैया के साथ ऐसा। इट्स ओके यार, मैं लकी हूं, मेरे पास तुम सब जैसे दोस्त तो है। किसी भी सिचुएशन में तुम लोग मेरा साथ तो नहीं छोड़ते। चलो अच्छा हुआ यार, हमें टिकट्स मिल गई, वरना पता नहीं कैसे अरेंज करते। और मैं फालतू में उस कुली पे शक कर रहा था। दुआ मिलेगी, दुआ मिलेगी। मयूर पैसे दे दे। लीजिए। हाँ? धोखा मत देना किसी को। क्या? इतनी अजीब औरत थी ना? हाँ यार, काफी अजीब औरत है। यार वरुण, पानी लेके आ जाए यार। अरे है पैसे मेरे पास। भाई साहब एक पानी। अरे ये पानी का स्टॉल तो यहीं पर था, कहाँ चला गया? अरे ये आवाज कहाँ से आई? तो आप हैं जो हमें पीछे से आवाज दे रही हैं। तो मैडम जरा मुंह दिखाई भी हो जाए। अरे सुनो, अरे अरे बात तो सुनो। ओहो, तो हाइड एंड सीक खेल रही हो मेरे साथ? मैडम लुका छुपी बहुत हुई। हेलो, हाय, आई एम वरुण। आपका नाम क्या है? यार ये वरुण कहाँ रह गया? पता नहीं कहाँ रह गया यार वरुण। इतना टाइम थोड़ा लगता है पानी लाने में यार। कहाँ रह गया? वरुण! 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 कहाँ है? ये लो पानी।
पानी चाहिए था ना तुम्हें? लो। यही सोच रहे हो ना कि वरुण कहाँ है? वरुण नहीं आएगा। क्या? नहीं आएगा वरुण। वरुण क्यों नहीं आएगा? वरुण चला गया। कहाँ चला गया? वो लड़की उसे ले गई। कौन सी लड़की? और आप कैसे जानती है वरुण को? वरुण चला गया। क्या क्या बोल क्या रहे हो? आप पागल हो क्या? मौसी, बहुत हो गया, जाओ यहाँ से, बोला जाओ यहाँ से। केतन प्लीज, क्या कर रहे हो तुम? मत बात करो ना इनसे। रुको, मौसी जाओ यहाँ से। मौसी जाओ ना यहाँ से। तुम सब भी जाओगे, जाओगे तुम सब भी, सब जाओगे। बैठ जाओ तुम लोग, बैठ जाओ प्लीज। मयंक बैठ जाओ। यार ये औरत बहुत अजीब नहीं थी? और ये वरुण किस लड़की के साथ चला गया? यार वरुण कैसा लड़का है यार? शिट मैन, ऐसे सिचुएशन में हम सबको छोड़ के चला गया। नहीं रोहन, वरुण ऐसा नहीं है। लेकिन वो लड़की कौन है? डोंट टेल मी। उसकी गर्लफ्रेंड, वो पागल लड़की यहाँ तक आ गई। ओह अच्छा, हितेश तो आएगा ना? वो तो नहीं धोखा देगा ना? हाँ, वो डायरेक्टली उधर पहुंच जाएगा। फोन किया था उसने। ओके, मैं वॉशरूम होकर आती हूँ। हाँ? क्या कर रही हो? अरे क्या कर रही हो? अरे मैं उसको बचाने की कोशिश कर रही हूँ। क्या हो क्या था? तू ठीक है ना? आई डोंट नो, पता नहीं मैं अंदर कैसे लॉक हो गई। मुझे कुछ याद नहीं है। मैं ना वॉशरूम के अंदर थी, मैं बाहर आ रही थी, लेकिन पता नहीं क्यों मैं वापस वॉशरूम में चली गई और अंदर मेरा कोई बात नहीं लगा। इट्स ओके, चल आजा, रेस्ट ले, कम रिलैक्स, कम। नीता, नीता, हाँ कम, लेट्स सिट। आखिर कौन है ये औरत और चाहती क्या है? तो ठीक तो है ना? अगले स्टेशन में पानी लेके आता हूँ। ये बुढ़ी औरत तो पीछे ही पड़ गई है। भाई, डर लग रहा है। अगर हितेश होता ना तो वो उसे देखता। आ जाएगा वो, अपने पेरेंट्स के घर पे है, डायरेक्टली बोतल पहुंच जाएगा।
बेटा तू अभी तक जग रहा है। देख मैं समझ सकती हूँ कि रोहन के भाई की मौत का दुख तुझे है, लेकिन होनी को कौन टाल सकता है? हाँ, और तुझे वहां पर भी तो जाना है, तो 1-2 घंटा आराम कर ले, मैं उठा दूंगी तुझे। हाँ अच्छा। इस वक्त कौन आया होगा? कौन हो तुम और क्या काम है? मैं दुल्हन हूँ। दुल्हन? किसकी दुल्हन? और यहाँ क्या कर रही हो तुम? हितेश को पूछो, उसने कहा था वो मेरे साथ जाएगा। हितेश! हाँ मॉम। ये कौन है मॉम? ये दुल्हन है और ये बोलती है कि तुम इसे जानते हो। क्या क्या तुमने इसके साथ कोई प्रॉमिस किया था कि तुम इसके साथ जाओगे? ये सब क्या तमाशा हितेश? कौन है ये लड़की? आई डोंट नो दैट। ओए, कौन है तू? पहचाना नहीं? तुम मत उठाओ कि अभी पहचान जाएंगे। नहीं, सिर्फ हितेश मेरा चेहरा देख सकता है। हितेश, ये सब क्या है? कौन है? कौन है? कौन है वहाँ? कौन है? कौन है? कौन है वहाँ पर? पीछे देखो। भैया कहाँ गए सब? कहाँ गए?
से जा यहाँ से, जा, देख पागल मत बन, जा। उठ। क्या हुआ? क्या हुआ? तू चिल्लाया क्या क्यों? हुआ है? अरे हुआ क्या? कौन वो? वो कौन थे? कौन कहाँ गई? क्या बोल रहे थे? वही, वो जिसको मैंने देखा। किसको देखा? क्या? क्या बोल रहा है? मैंने वो, क्या? बोल। बोल तो क्या हुआ? मैंने वरुण को देखा। क्या? वरुण को? कहाँ देखा? वहां देखा। कहाँ पे? कहाँ देखा? यहाँ देखा। देख के नीचे। रोहन देखो ना। यहाँ तो कुछ भी नहीं है। केतन कहाँ है वो? कहाँ है? केतन तू रो क्यों रहा है? वरुण को कहाँ देखा तूने? वरुण मर गया। क्या बोल रहा है केतन? बोल क्या रहा है? केतन क्या बोल रहा है? बोल रहा है तू? यार तू क्या मजाक कर रहा है यार? ठीक है केतन, मैं ऐसे बहुत खराब हाल में हूँ, तू प्लीज मजाक करना बंद कर दे यार, मत कर। मुझे क्या हो गया है? कुछ समझ में नहीं आ रहा। मेरा सर। केतन, हम सब परेशान हैं, ओके? भैया की मौत की खबर ने हम सबको हिला दिया है। एक काम करो, चलो जाके सो जाओ। वैसे भी सुबह हम पहुंचने वाले हैं। चलो सो जा। तू चल, तुम चलो, मैं आता हूँ। चलो। आ जाओ। नीता, नीता कहाँ जा रही हो? नीता, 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 क्या कर रही हो तुम? नीता, नीता, मैं यहाँ क्या कर रही हूँ? क्या हो क्या रहा है यहाँ? मैं जानता हूँ क्या हो रहा है यहाँ, और कौन कर रहा है ये सब। कौन है यहाँ? क्या कह रहे हो तुम? केतन बोलो ना। रितु। रितु? हाँ,
मैंने रितु को देखा है। नीता, मुझे बचा लो उससे, मुझे रितु से बचा लो, प्लीज मुझे बचा लो उससे। बस बस कर अब, बहुत हो गया, रुक जाओ। नहीं, अभी नहीं, मैं तुम्हें और हत्याएं नहीं करने दूंगी। रोक लो, रोक सको तो। बचो बचो बचो, उठो उठो, जल्दी भागो भागो बच्चे भागो। अरे मौसी आप फिर से आ गई यार, हमारे पास कुछ भी नहीं आपको देने के लिए, हम पहले से बहुत परेशान हैं, आप जाओ ना प्लीज। अरे तुम्हारी जान को खतरा है बेटा, भागो। अभी स्टेशन आएगा, आप प्लेटफॉर्म पे उतर जाना, जल्दी उठो उठो उठो। क्या बकवास है यार। अरे मौसी आप दूसरे डब्बे में जाओ, वहाँ 10-20 रुपए मिल जाएंगे। तू आ गई है। ए मयूर, मयूर, मयूर रुक रुक रुक, क्या हुआ तुझे? भाग क्यों रहा है तू? रितु का नाम सुन के क्यों भागा तू? बता। ऐसा नहीं हो सकता, झूठ है ये सब। क्या झूठ है, क्या नहीं हो सकता? क्या बोल क्या रहा है तू मयूर? बोल मयूर, बता मुझे, बता क्या हुआ है? आप कैसे जानती हो रितु को? जानती नहीं हूँ मैं उसको, लेकिन देख सकती हूँ। अरे वो तो ये भी देख सकता है, मैं भी देख सकता हूँ, उसमें क्या है? क्या है उसमें? मयूर, बता अपने दोस्त को। बता मयूर, बता। चल छोड़, जान का खतरा है ना? है ना? तो आपकी जान को खतरा क्यों नहीं है? आप कैसे जिंदा हो बताओ? हाँ है, ओ सब भूल जाओ। मेरी बात सुनो बेटा, मेरी बात सुनो। ट्रेन में दोबारा मत चढ़ना। बस बहुत हो गया आपका मजाक। भाई मरा है मेरा, अंतिम संस्कार करना है उसका, मुझे ना जाऊं? मयूर चल, मयूर चल, चल उस ट्रेन में नहीं। मयूर चल, मैं बोल रहा हूं चल। नीता, मयूर चल। नहीं रोहन नहीं, चल मयूर चल। रोहन नहीं यार, रुको रुको, मेरी बात मानो रे। ए बच्चों, अरे मेरी बात मानो। ए बच्चों, नीता जल्दी चल। नीता, ये सारे पैसेंजर्स कहाँ गए? सब चले गए। कौन है ये? कौन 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 है ये? कौन है यहाँ पे? कौन है ये? कौन हो तुम? कौन हो? नीता, ये सब क्या कर रही हो तुम? नीता, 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 ए नीता, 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 मयूर, ए मयूर, मयूर, मयूर उठ, मयूर उठ। कौन हो तुम? रितु? हाँ मैं। तुम इतने दिनों तो कहाँ थी रितु? नहीं पता या भूल गए? ये तो क्या कह रही हो रितु? मुझे सच में नहीं पता तुम कहाँ थी।
याद दिलाऊं? दुल्हन को भूल गए? अमन भैया, सॉरी भैया, वो मैं अरे तुम सॉरी क्यों बोल रही हो? सॉरी तो मुझे बोलना चाहिए कि मैं तुम्हारे प्यार को नहीं समझ पाया, तुम्हारे और रोहन के प्यार को नहीं समझ पाया। वो एक्चुअली क्या हुआ ना कि जब मुझे ये पता चला कि तुमने और रोहन ने भाग के शादी करने का प्लान बनाया है तो मुझे अच्छा नहीं लगा। मैंने रोहन को मल्हापुर भेज दिया, लेकिन अब हम सब साथ मल्हापुर जाएंगे और तुम दोनों की शादी करवाएंगे। रियली भैया, थैंक यू सो मच। मैं बता नहीं सकती कि मैं आज कितनी खुश हूँ। थैंक्स अ लॉट। अरे ट्रेन जाने वाली है, कम ऑन फास्ट। अरे कोई सामान ले लो, आओ। रितु, एक मिनट इधर आना। देखो रितु, अब बहुत हो गया मजाक। मैं नहीं चाहता कि रोहन की शादी तुझसे हो। मैं रोहन की शादी अपने खानदान के अलावा कहीं नहीं कराऊंगा, और तुझ जैसी लड़की के साथ तो बिल्कुल भी नहीं। समझ में आया तुझे? मैं सच में नहीं जानता था तुम्हारे साथ ये हुआ है रितु। मुझे सीरियसली कुछ नहीं पता। अमन भैया ने मुझे ये बोला था कि तुम वहां पे थी नहीं, बस तुम्हारा लेटर मिला था और उसमें लिखा था कि तुम अपनी फैमिली को नहीं छोड़ सकती। मुझे सच में नहीं पता था रितु। इसीलिए मैंने अमन को मार दिया। वो एक खूनी भी था, झूठा। पर मैंने तो वरुण को भी भेजा था। वरुण गया था तुम्हारे पीछे, पर उसने कहा तुम नहीं थी प्लेटफॉर्म में, जा चुकी थी। मैंने सच में भेजा था उसको, वो गया था सच में। मगर तुमने कभी भी मुझ तक पहुंचने की जरूरत महसूस नहीं की। चली गई तो जाने दो, क्या फर्क पड़ता है, और आ जाएगी। तुम मुझे गलत समझ रही हो, मैं सच बोल रहा हूँ। अब मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी। नहीं रितु, रितु तुम ऐसे नहीं कर सकती। रितु नहीं, रितु नहीं, रितु नहीं। तुम्हें भी मरना है। तुम्हें मरना है। नहीं, तुमने हम सबको मरवाया है। नहीं यार। हम सब तुम्हारी वजह से मरे हैं, अब तुम भी मरोगे। अब तुम भी मरोगे। तुम्हारी वजह से मारे गए, अब तुम भी मरोगे। भाई तुम, अब तू भी मरेगा।
भाई नहीं भाई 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 छोड़ दो भाई भाई क्या बिगाड़ा मैंने आपका भाई रितु रितु मुझे सच में नहीं पता था तुम मर गए। मुझे माफ कर देना। मरी नहीं थी, मारा गया था मुझे, और इसने मारा था मुझे, इसने। हाँ मारा था। आज तेरी रोहन की बारी है, इसे भी आज मैं मार दूंगा। छोड़ दे इसे। नहीं छोड़ूंगा। जाओ, तुम आजाद हो।